पक्षी की दुनिया में आपने बहुत से पक्षी देखे होंगे जिसमें बहुत सारे खूबसूरत भी होते हैं, लेकिन आज हम दो ऐसे खतरनाक पक्षी के बारे में जानने वाले हैं जो आपकी जान भी ले सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए बताते हैं। नंबर 2, यूरोपियन हेरिंगल। ये अक्सर भोजन हथियाने की कोशिश में अपने झुंड के साथ इंसानों पर हमला करते हैं। ये ज्यादातर टीम के साथ हमला करते हैं। अगर आपको ये पक्षी अपने झुंड के साथ आते हुए दिख जाए तो आपको पता ही है कि आपको क्या करना है। नंबर 1, केसुवरी। इसकी गिनती विश्व के सबसे खतरनाक पक्षियों में की जाती है। यह पक्षी करीब 50 किलोमीटर की रफ्तार से भाग सकता है। इस पक्षी के हमले बहुत खतरनाक होते हैं, जिससे अब तक कई लोगों की जान जा चुकी है।